हेलो गाइज, नमस्कार। आपको अपने चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा, अगर आपके पास बोट का ये देख रहे हैं ना, बोट का अगर आपके पास ईयरपॉड है तो इसे आप रीसेट कैसे करेंगे, तो इसी के बारे में जानकारी दूंगा। अगर आपका ये ईयरपॉड है और ये सही से आवाज़ नहीं कर रही है, यानी कि एक का कम आवाज़ दे रहा है, एक का ज़्यादा दे रहा है, या इसके आवाज़ में कमी आ गई है या कनेक्ट नहीं हो पा रहा है, तो इसी से जुड़ी जानकारी दूंगा। अगर आप इसको हार्ड रीसेट कर देते हैं तो प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों बताते हैं कि इसको रीसेट कैसे करेंगे। ओके, सब्सक्राइब नाउ एंड प्रेस द बेल आइकन, नेवर मिस एन अपडेट। तो गाइज अभी मेरे पास है ये बोट का ईयरपॉड। मेरे पास प्रॉब्लम फेस हो रहा था कि एक में आवाज़ आ रही थी, एक में आवाज़ नहीं आ रही थी। अगर आपके पास भी ये प्रॉब्लम हो रहा है तो आप इसको इजीली रीसेट कर सकते हैं। अगर आपके पास भी अगर बोट का ये ईयरपॉड है और आपका आवाज़ सही से नहीं आ रहा है, यानी कि पहले आवाज़ अच्छा आती थी, अब आवाज़ कम आ रही है, तो आप इसे रीसेट कर सकते हैं और इसे इजीली फिक्स कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए मैं आपको बताता हूँ कि इसे बहुत ही आसानी तरीके से कैसे फिक्स कर सकते हैं। तो उसके लिए क्या करना है, सबसे पहले आपको यहाँ पे आपको ये जो ईयरपॉड है इसको निकाल लेना है। ठीक है, निकालने के बाद चार्जिंग केस से आपको क्या करना है, ये जो दिखाई दे रहा है ये दोनों को आपको ऑन कर लेना है। जैसे कि एक मेरा ऑन है, ये भी ऑन है, ये भी ब्लिंक कर रहा है ना। तो क्या करना है, सिंपल सी बात है, दोनों ये आपका निकल गया। तो निकलने के बाद आपको क्या करना है, ये जो बटन दिखाई दे रहा है इस दोनों बटन को कुछ देर तक प्रेस करके रखे रहना है। जब तक प्रेस करके रखे रहना है जब तक कि ये ऑफ़ होकर बंद न होकर ऑन ना हो जाए। देखिए ऑफ़ हो गया, उसके बाद अपने आप ये ऑन होगा। देख सकते हैं, थोड़ा देर प्रेस किए रहेंगे, ये देखिए ऑन हुआ दोनों। और फिर ऑन होने के बाद फिर ऑटोमेटिक ऑफ होगा। देखिए एक ऑफ़ हो गया, ये भी ऑफ़ हो गया। ठीक, ऑफ़ हो गए। ऑन होने के बाद इसको ऑटोमेटिक ऑफ होने, ये ऑफ़ हो गया, ये भी ऑफ हो गया। उसके बाद क्या करना है, इसको चार्जिंग केस में सिंपल सी बात है इसको डाल देना है। जैसे कि ये दिखाई दे रहा है, चार्जिंग केस दिखाई दिया, इसमें ऐसे लेकर और इसमें ऐसे डाल देना है। डालने के बाद 4 सेकंड तक आपको रुकना है, 3 से 4 सेकंड। ओके, 3 से 4 सेकंड रुकने के लिए आपको क्या करना है, तब तक आपको क्या करना है, अपना ब्लूटूथ खोल लेना है, क्योंकि ये तो ब्लूटूथ से ही कनेक्ट होता है। ये हो गया, तो अब इसमें 4 सेकंड हो गया। इसके बाद इसको निकाल लेना है। जैसे कि ये दोनों निकालेंगे तो यहाँ पे जो देखेंगे आपका ये ऑटोमेटिक ये कनेक्ट ले लेगा। तो आपको क्या करना है, इसको ये गोला दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे अनपेयर दिखाई दे रहा है, अनपेयर पर क्लिक कर देना है। अनपेयर पर क्लिक कर देंगे, उसके बाद क्या करना है, फिर से आपको ये सर्चिंग करेगा। ओके, फिर आपको क्या करना है, ये वाला जो वर्ड दिखाई दे रहा है एयरपोड्स, इस पर क्लिक करके इसको कनेक्ट कर देंगे, पेयरिंग कर लेंगे। उसके बाद ये देख सकते हैं अलाउ करके पेयर कर देंगे, तो ये देखिए पेयर का हो गया। उसके बाद ये जो आपकी इसकी साउंड क्वालिटी है इम्प्रूव हो जाएगी और अच्छे से लगने लग जाएगी, यानी कि सुनाई देने लग जाएगी। जो भी प्रॉब्लम होता था वो अब फिक्स हो जाएगी। अगर फिर भी आपको फिक्स होता है, मतलब प्रॉब्लम आती है, जैसे कि एक में सुनाई दे रहा है एक में नहीं सुनाई दे रहा है, तो जैसे कि इसमें सुनाई दे रहा है तो इसको आप कान में लगाए रहेगा, और इसको नहीं सुनाई दे रहा है तो इसको क्या करना है, चार्जिंग केस में डालना है, बंद करना है, फिर इसको निकालना है, फिर निकालेंगे उसके बाद ये इसमें भी ये वाला आवाज़ कनेक्ट हो जाएगा। तो ऐसे ही इसको प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को। ओके।